21 दिसंबर पोलियो डे। और आज के दिन बोला जाने वाला ये दो इम्पोर्टेंट मिथ सबके लिए क्लियर होना बहुत जरूरी। फर्स्ट मिथ, बच्चा बीमार है तो उसे पोलियो ड्रॉप मत पिलाओ, नहीं, पिलाना जरूरी होता है। सेकेंड मिथ, लास्ट ईयर तो पिलाया था, इस साल पिलाने की जरूरत नहीं है। नहीं, इसका हर राउंड कंप्लीट करना बहुत जरूरी होता है। 0 से लेकर 5 ईयर तक के बच्चों को पिलाना बहुत जरूरी होता है। सो रील्स को लाइक भले मत कीजिएगा, लेकिन शेयर जरूर कीजिएगा। आपकी एक शेयर किसी की पूरी जिंदगी बदल सकती है।